को नाक से लेके और फूंक मार के रोज करने से अस्थमा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग और हाई ब्लड प्रेशर बहुत हद तक कम हो जाता है। 2 मिनट ऐसा करने से आपकी स्मोकिंग की जो इच्छा है उसे कम करने में हेल्प करता है और आपके चेस्ट में जो पिंच वाला पेन होता है उसे रिड्यूस करने में हेल्प करता है। और 5 मिनट ये एक्सरसाइज करने से लंग्स में जमा हुआ कफ बाहर आ जाता है और लंग्स मसल स्ट्रॉन्ग हो जाती है। तो देर किस बात की, फटाफट से वीडियो को शेयर करो।